जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीआरपीएफ, एएसआई, स्टेनो एंड हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के बारे में बात करेंगे। और इसका रिजल्ट जारी हो गया है और इसमें आप लोगों को टाइपिंग कराया जाएगा, पीएसटी पीईटी कराया जाएगा, लेकिन इसमें और उसके बाद से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराया जाएगा। तो मुख्य रूप से बहुत सारे भाइयों को कन्फ्यूजन है, तो मेरे पास समय अब कम बचा है कब इसका टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और टाइपिंग किस तरह कराया जाएगा, कितना मिनट टाइम दिया जाता है, सब चीज़ इस वीडियो में बताने वाला है। और आप लोगों को एक ऐप भी बताएंगे जिसके माध्यम से अपने फ़ोन में, और एक पीडीएफ आप लोगों को अपने टेलीग्राम आर्मी लवर बलिया पर एक कर दे रहे हैं। और आप लोग वहां पर जाकर उस नोट्स को डाउनलोड करके और उसके माध्यम से अपना टाइपिंग आसानी से घर पर ही सीख सकते हैं, क्योंकि सभी लोगों के पास टाइपराइटर उसके बाद से लैपटॉप उपलब्ध नहीं है। और बहुत सारे भाइयों के पास जितने हैं उन लोगों के पास स्मार्टफोन है, तो स्मार्टफोन के माध्यम से अपना टाइपिंग अच्छे से सीख सकते हैं। मेरा भी बहुत बार हम छटे हैं टाइपिंग में। आप लोग देखिए मेरा अब स्पीड क्या हो गया है। घर पर ही रहकर अपने मोबाइल में ओटीजी कनेक्ट करके अपना खुद टाइपिंग स्पीड इतना कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और आप लोगों को भी बताएंगे आप लोग किस तरह यहाँ पर अपना टाइपिंग स्पीड बनाएंगे। सबसे पहले हम आते हैं सीआरपीएफ के बारे में बात कर लें थोड़ा सा। तो सीआरपीएफ, एएसआई, स्टेनो एंड हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, टोटल पदों की संख्या है 1458 पोस्ट के लिए वैकेंसियाँ निकली थी और इसका एग्ज़ाम भी हो गया है। और टोटल हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में बात करें तो 1315 पोस्ट के लिए निकला था। और इसमें टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ किया सभी कैंडिडेट को सिलेक्ट किया है। 65,819 कैंडिडेट को बुलाया गया है। और इसमें आप लोगों का स्पीड होना चाहिए, यहाँ पर दिया गया है आप लोगों को 10+2 इंटरनेशनल किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10+2 होना चाहिए। उसके बाद इंग्लिश टाइपिंग स्पीड आप लोगों को होना चाहिए 35 वर्ड पर मिनट। और हिंदी में आप लोगों का स्पीड होना चाहिए 30 वर्ड पर मिनट। तो आप लोग वहाँ पर जाएंगे तो आप लोगों को कितना मिनट में टाइपिंग करना होता है, तो वहाँ पर सभी लोगों को 10 मिनट टाइपिंग करने को मिलता है। 10 मिनट में आप लोगों को 350 वर्ड यदि टाइपिंग कर देते हैं तो आप लोग पास हो जाते हैं। आप लोगों का एक्यूरेसी जाना चाहिए 96। एक्यूरेसी 96 से यदि जहाँ स्लो होता है तो आप लोगों का यहाँ पर अधिक गलती करते हैं तो ये एक्यूरेसी भी नीचे हो जाता है 96 से। आप लोग मेरा भी देखिए यहाँ पर जहाँ भी टाइपिंग किए हैं, यदि 96 से कम हो जाता है तो वहाँ पर टाइपिंग स्पीड स्लो हो जाता है। तो इसलिए आप लोगों को एक्यूरेसी 95 कम से अब मिनिमम 95 होना चाहिए। अब मैक्सिमम का तो बात ही छोड़ दीजिए, पार भी हो सकता है। और मिनिमम 95 होना चाहिए। 95 से नीचे आएगा तो आप लोगों को दिक्कत होने लगेगा, अधिक गलती करेंगे तभी 95 से नीचे जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर सीटों के बारे में बात कर ले तो सीटों के जनरल में 532 सीटें हैं, ओबीसी के लिए 355 सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस के 132, एससी के लिए 197, एसटी के लिए 99। यदि स्टोनो के बारे में बात करें तो स्टोनो में टोटल पदों की संख्या 143 पद है। और 143 पदों में 15,000 कैंडिडेट को बुलाया गया है। 15,000 कैंडिडेट को यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाएगा। उसके बाद आप पीएसटी पीईटी हो जाएगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराया जाएगा। अब हम बताने वाले हैं आप लोगों को, सबसे पहले ये ऐप देखिए। इस ऐप के माध्यम से ही हम करते हैं। और आप नीचे आकर लिंक इसका दे दिए हैं, आप यहाँ से आप प्ले स्टोर के माध्यम से सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो आप प्ले स्टोर पर जाएंगे, टाइपिंग स्पीड सर्च करेंगे तो बहुत सारे ऐप खुल जाते हैं। वहाँ पर आप लोगों को दिक्कत होने लगता है। वहाँ पर 1 ही मिनट का कोई ऐप है तो वहाँ पर टाइपिंग करेंगे तो 1 मिनट से अधिक होगा ही नहीं। लेकिन यहाँ पर हम ये आप लोग देख सकते, यहाँ पर आप लोग टाइपिंग करेंगे तो यहाँ पर घंटा भी लगा सकते हैं, 1 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा, ईजी, नॉर्मल आप लोगों को कोई भी कर सकते हैं। नॉर्मल में करेंगे, मध्यम वर्ग में करेंगे, हार्ड करेंगे, जिस तरह करना चाहते हैं इस ऐप में उपलब्ध है उस सुविधा। और ओटीजी के माध्यम से आप लोग कनेक्ट करके अपना टाइपिंग स्पीड बना सकते हैं। और ये आप लोगों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा दिसंबर के आखिरी सप्ताह से पहले ही, आप लोगों को 20 तारीख से पहले ही आप लोगों को बुला लिया जाएगा। अब आज 16 तारीख का और 16 तारीख के मतलब आज हम जब वीडियो बना रहे हैं ये 16 तारीख का, और 16 तारीख के अभी बहुत सारे 1 महीना से अधिक टाइम है। 1 महीना मान लीजिए, मैक्सिमम 1 महीना टाइम है। और 1 महीने के टाइम में अपना स्पीड अच्छा कर सकते हैं। और हम आप लोगों को नोट्स है, इस नोट्स के माध्यम से हम टाइपिंग अपना सीखे थे। ये आर्मी लवर बलिया टेलीग्राम पर सेंड कर दे रहे हैं और उस वहाँ पर जाइए और जाकर डाउनलोड कर लीजिए। और ऐप का लिंक भी दे दिए हैं। और
यदि कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप लोग कन्फ्यूजन पूछ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। जय हिंद दोस्तों।